सकते हैं। बहुत सुंदर यहाँ का नज़ारा है। और ये जाखू टेम्पल है और ये शिमला में है। कहा जाता है जब हनुमान जी पहाड़ संजीवनी बूटी लेने गए थे तो यहाँ उन्होंने विश्राम किया था। और ये बहुत ही सुंदर जाखू टेम्पल है। बहुत ही सुंदर ये मूर्ति है 108 फुट की। तो आप एक बार ज़रूर आइए यहाँ पे। बहुत ही आनंद आता है यहाँ पे आके। एक बार आप ज़रूर आइए। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके।